الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر كبيرا، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا ملجأ من الله إلا إليه، لا ملجأ ولا ملجأ من الله إلا إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. ونشهد أن سيدنا ونبينا وإلهنا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، ذو شيء برحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأحبابه. بزرگان محترم، عزیز دوست بزرگو، ابھی ہم نے نماز میں پہلی رکعت کے اندر جو آیتیں سنی ہے اس میں قیامت کا جو منظر کشی کی گئی ہے، جو منظر قیامت کا بیان کیا گیا ہے، خالی ہم اس کا ترجمہ دیکھیں تاکہ کم از کم قرآن پاک سے ہم سے قرآن پاک کے ساتھ ہمارا تعلق بڑھتا جائے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، لوگوں نے جیسا کہ اللہ کو پہچاننا چاہیے، قدر کرنا چاہیے، جیسا وہ کچھ عظمت والا ہے نہیں پہچانا، اللہ کی عظمت اور بڑائی کو نہیں سمجھا. خیر، نہ سمجھے نہ سمجھے، اللہ کی بڑائی تو اپنی جگہ پر ہے. اللہ کی بڑائی کیا ہے؟ فرماتے وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سبحانہ و تعالیٰ عمّا یشرکون. اوپر سے شرک کا تذکرہ آ رہا تھا کہ لوگ کفر کے اندر اور شرک میں مبتلا ہیں، اللہ کو جو حقیقی معبود ہے اور بڑی عظمت و قدرت والا ہے، اس کو چھوڑ کر معبودان باطلہ کے پیچھے مٹی اور پتھر کی مورتیوں کو بنا کر اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، حالانکہ وہ بے جان چیز ہیں. وہ کیا اپنے اندر معبود بننے کی صلاحیت رکھتی ہیں؟ معبود بننے کے قابل تو یہ ذات ہے. والارض جميعا قبضته يوم القيامه، یہ آسمان اور زمین کتنا بڑا ہے، کتنا زبردست ہے، لیکن جب قیامت واقع ہوگی تو فرماتے ہیں کہ یہ زمین ساری کی ساری اور آسمان اللہ کے قبضے قدرت میں ہوں گے. اور جس طرح سے ہم اپنے ہاتھ کے اندر کوئی بڑا کاغذ اس کو لپیٹ کر ہاتھ میں لے لیتے ہیں، اس طریقے سے یہ اللہ کے قبضۂ قدرت میں اور ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. یہ تمام آسمان یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب، سترویں پارے کے اندر آج رات کو ہم سنیں گے آیت شریفہ. جس دن کے ہم آسمان کو لپیٹ دیں گے، جس طریقے سے کاغذوں کو لپیٹ دیا جاتا ہے، یہ اللہ کی قدرت اور اللہ کی عظمت اور اللہ کی بڑائی، یہ اتنی بڑی مخلوق اللہ کے سامنے بالکل ہیچ ہوگی. سبحانہ و تعالیٰ عما یشرکون، وہ پاک ہے اور بہت بلند و بالا ہے اور بہت برتر ہے ان چیزوں سے جن کو یہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. اللہ کے ساتھ ان بے جان چیزوں کو شریک ٹھہرایا ہے، ان کی کیا حیثیت؟ ونفخ فی الصور، قیامت میں دو سور پھونکے جائیں گے. پہلا سور پھونکا جائے گا، اس کا تذکرہ ہے، سور پھونکا جائے گا فصاعق من فی السماوات ومن فی الارض، بس بے ہوش ہو جائیں گے وہ تمام مخلوق
वो तमाम जिन्नात और इंसान, परिंद परिंद वगैरह जो आसमानों में है और जो ज़मीनों में है, इल्ला मन शाअ अल्लाह, मगर जिसको अल्लाह ताला महफूज रखना चाहे और होश में रखना चाहे वो बाकी रहेगा, बाकी सब बेहोश हो जाएंगे, एक भी जानदार बाकी नहीं रहेगा। और पहले सूर के बाद ये क़यामत वाक़ई होगी, तकरीबन 40 साल का अरसा गुजरेगा, इसी तरह सन्नाटा सा छाया हुआ होगा। सुम्मा नुफ़िक़ा फ़ीही उख़्रा, हत्ता के बाद इसके बाद रिवाज में मालूम होता है, इल्ला मन शाअ अल्लाह, शुरू में तो कुछ बाकी रहेंगे लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो बाकी रहते वो भी सब ख़त्म हो जाएंगे, सिर्फ अल्लाह की ज़ात बाकी रहेगी, वाहिद क़हार वही बाकी रहेगा। सुम्मा नुफ़िक़ा फ़ीही उख़्रा, फिर दूसरा सूर फूंका जाएगा, फ़ैज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, बस वो फ़ौरन खड़े हो जाएंगे, हर तरफ देख रहे होंगे। बस ये दूसरे सूर के फूकने के बाद सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने इंसान दुनिया में अल्लाह ने पैदा फरमाए हैं, वो सब के सब अल्लाह ताला उनको अपनी कुदरत से दोबारा ज़िंदा फरमाएंगे, और दोबारा ज़िंदा फरमाने के बाद अब वो हैरान परेशान देख रहे होंगे क्या हो गया ये। वाशरक़त सूरह यासीन शरीफ के अंदर भी वनफ़ख़ बिस्सूरी, इसका तज़किरा वहाँ पर भी है, वाशरक़त अर्ज़ बिनूरि रब्बिहा, और ज़मीन चमके अपने रब के नूर से, वज़ अल किताब, और किताबें रखी जाएंगी, वजी अब नबीन व शहदा, और हाजिर किए जाएँ पैगंबर और गवाह, पैगंबर को लाया जाएगा, गवाहों को हाजिर किया जाएगा। ये पूरा मैदान महशर का जो मंजर है, बहुत मुख्तसर अल्फाज के अंदर, एक आयत के अंदर अल्लाह जल्ल जलालुहु व मिनहु ने उसको बयान फरमाया है, वक़ुज़िया बैनहुम बिलहक़ वहुम ला युज़लमून, और इंसाफ के साथ लोगों के दरमियान फैसला किया जाएगा, और किसी के ऊपर राय के बराबर जुल्म नहीं होगा। वफ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत वहुव अअलमु बिमा यफ़अलून, और हर एक शख्स को, हर एक नफ्स को पूरा पूरा जो उसने दुनिया में अमल किया है बदला दिया जाएगा, किसी के ऊपर भी ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा, किसी की हक़ तलफी नहीं होगी। वहुव अअलमु बिमा यफ़अलून, और अल्लाह ताला खूब जानता है उन कामों को जो वो कर रहे हैं, आज हम जो कर रहे हैं अल्लाह के इल्म मुहीत के अंदर सब कुछ है, और इस इल्म के बावजूद फिर अल्लाह ने एक पूरा निज़ाम बना रखा है, पूरे के पूरे फाइलें तैयार हो रही हैं, खुद हमारे जिस्म के अंदर पूरा इस्कान हो रहा है, इंसान जहाँ बैठ कर इबादत करता है, गुनाह करता है, वो ज़मीन क़यामत के दिन गवाही देने वाली होगी, ये पूरा का पूरा एक निज़ाम होगा क़यामत में, इसलिए कोई भी ये कहकर छूट नहीं सकेगा, झूठ बोलकर दुनिया में जिस तरह के फरेब फटाट कर जाते हैं, बड़े बड़े केस ख़त्म हो जाते हैं, वहाँ नामुमकिन है, अल्लाह के इल्म मुहीत के सामने और अल्लाह ताला के निज़ाम के सामने किसी की कोई ज़र्रा बराबर चलेगी और किसी की ज़र्रा बराबर वहाँ पर कुदरत नहीं होगी। वसीक़ अल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, और काफिरों को जहन्नम की तरफ गिरोह गिरोह बनाकर हकाया जाएगा, जिस तरह जानवरों को हकाया जाता है इस तरीके से उनको चलाया जाएगा, हत्ता जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो जहन्नम के पास पहुँच जाएंगे, कुछ हद अबवाबहा, जहन्नम के दरवाजे खोले जाएंगे, इन लिहा सबत व अबवाब, कुरान पाक में 14वें पारे में है कि जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, वो दरवाजे खोले जाएंगे, और फिर जहन्नम में को जहन्नम में दाखिल किया जाएगा। जब जहन्नम में दाखिल होने का टाइम आएगा, जहन्नम का जो दारोगा है, वहाँ के जो सबसे सुप्रिंटेंडेंट हैं, वो कहेंगे, अलम यातुकुम रसूलुम मिनकुम, क्या तुम्हारे पास अल्लाह के रसूल नहीं आए थे, यतलून अलैकुम आयात रब्बिकुम, जो तुम्हारे सामने तुम्हारे रब के आयत पढ़ पढ़ कर सुनाते थे, वो युनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, और तुमको आज के दिन से डराते थे कि देखो क़यामत आने वाली है, क़यामत के दिन पूरा पूरा हिसाब होगा, ज़िंदगी के अंदर जितना भी आमाल किए होंगे वो सब सामने आएंगे, कुफ्र शिर्क है गुनाह है वो सब सामने आएगा, और तुमको बार बार क़यामत के दिन से डराया जाता था, क़यामत तक आप कहेंगे आज तो आज आज कौन रसूल है भाई, आज भी रसूल है, आज भी अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनकी किताब, उन पर नाजिल की हुई किताब है, और दीन की तालीम कुरान आम है, पूरे दुनिया वालों के लिए पढ़ें इसको, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक और आपकी रिसालत और आपके नाइबीन और दुआत दाइन हक उलमा मुफस्सिरीन और इसी तरीके से दावत देने वाले आज भी दुनिया भर में है, अब कोई न सुनता हो और इसको कबूल न करता हो तो यही बात कही जाएगी, इसलिए
तुम्हारे सामने रसूल आते थे, रसूलों की बातें आती थी, वो तुमको याद दिलाया जाता था कयामत के आने का, तुमको डराया जाता था, लेकिन तुमने दुनिया में नहीं माना। अब आज क्या कहोगे? कालू बला, सब कहेंगे बिल्कुल बात सही थी, हमने इनकार किया था दुनिया में, आज तो हमारे सामने सब कुछ मौजूद है। वलाकिन हक्कत कलिमतुल अज़ाब अलल काफिरीन, लेकिन कलेमे अज़ाब यानि अल्लाह का अज़ाब का हुक्म साबित हो चुका काम मुनकिरों पर, काफिरों के ऊपर। क़ीलत खुलू अबवाब जहन्नम खालिदीन फ़ीहा, फिर कहा जाएगा कि जहन्नम के दरवाज़े में दाखिल हो जाओ और उसमें हमेशा हमेशा रहोगे। कुफ्र और शिर्क के नतीजे के अंदर जहन्नम में जो दुखूल होगा वो खुलूद के साथ होगा, हमेशगी के साथ होगा। कभी इस मसल मुतकब्बिरीन, मुतकब्बिरीन का यही बुरी ठिकाना है। वसीक़ा लदीन तकव रबहम जन्नत ज़ुमरा, ऊपर तो काफिरों के गिरोहों का और उनके ग्रुप का तज़किरा हुआ, और तकवा वाले और ईमान वालों का तज़किरा है। वसीक़ा लदीन तकव रबहम जन्नत ज़ुमरा, और चलाए जाएंगे वो लोग जो अपने रब से डरते रहते थे। इसलिए कहा जाता है भाई मैं भी और आप भी इसी दुनिया के अंदर मोहताज हैं कि अल्लाह से डर कर ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह का खौफ हमारे दिल में हो, बेधड़क जो चाह दिल में गुनाह का ख्याल आया कर लिया, जिसके बारे में जो चाह कह दिया। आज हमारा यही मजमून था, कल जो बात शुरू हुई थी इस्लाह के बारे में, कल का तो कल ये बात हुई हसद दिल में ना हो, आज इरादा था कि तकब्बुर के बारे में, तो ये तकब्बुर आ गया कि मुतकब्बिरीन का ठिकाना जो है जहन्नम में। इंशाल्लाह बाद में इसकी तफसीर आएगी कि तकब्बुर बहुत बुरी इंसान के अंदर खसलत है और बहुत बुरा ये गुनाह है, बहुत सख्त तरीन गुनाह है। तो खैर मुतकब्बिरीन का ठिकाना तो जहन्नम है, और वो लोग जो अपने रब से डरते रहते थे उनको जन्नत की तरफ चलाया जाएगा, और जन्नत की तरफ चलाया जाएगा तो यहाँ भी वही ग्रुप होंगे जन्नतों के अंदर, आला दर्जे के सिद्दीक शहदा, उनका एक मकाम होगा। सबसे पहले जन्नत के अंदर दाखिल होने वाले तो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बल्कि जन्नत आप ही से खोली जाएगी। फिर उसके बाद जो है जो अल्लाह के तकदीर के मुताबिक जिनको दाखिल दिया जाएगा, बहरहाल वहाँ पे आला दर्जे के जो मुत्तकी हैं, अंबिया हैं, रसूल हैं, इस तरह ग्रुप दर ग्रुप बनाकर दाखिल किया जाएगा। हत्ता इज़ा जाउहा, यहाँ तक कि जब अहले जन्नत जन्नत के बाद पहुँचेंगे, वह फुतिहत अबवाबुहा, और जन्नत के दरवाजे उनके लिए खोले जाएंगे। जन्नत के भी 8 दरवाजे हैं, बाब रैयान है, बाब सरात है, इस तरीके से। वक़ाल रहम खजनत वहा, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह जो वहाँ के दारोगा हैं और सुप्रिंटेंडेंट हैं, वो आने वालों को इस्तकबाल करेंगे, वेलकम करेंगे। सलामुन अलैकुम तिबतुम, कहेंगे तुम पर सलाम हो, तिबतुम तुम बहुत पाकीज़ा लोग हो, तुमने दुनिया के अंदर अल्लाह पर ईमान कबूल किया था, तकवा वाली ज़िंदगी इख्तियार की थी, हमेशा जरे पास आसम की सुन्नतों को इख्तियार किया था, दीन को आगे रखा था और तुम दीन के पीछे पीछे चलते थे, और शरीयत को आगे रखा था और शरीयत के पीछे पीछे चलते थे। यही दीन और शरीयत क़यामत के दिन हमको मालूम होगा, जिसका आज हम माज़ल्ला भारी समझते हैं। नमाज़ों में आना हमको भारी पड़ता है, फजर में आपको आना मुश्किल मालूम होता है, इशा और फजर में हाजिर होना दूसरे दिनों के अंदर में हम कोशिश करें, नियत करें बैठे बैठे कि इंशाल्लाह रमज़ान के बाद भी इसी तरह पाबंदी के साथ मस्जिदों में आएंगे, मस्जिदों को आबाद करेंगे। यही मस्जिदों को आबाद करने की बरकत से बड़े एज़ाज़ के साथ, बड़े एहतराम के साथ, दुनिया के VIP का तो क्या एज़ाज़ होगा, बड़े से बड़ा VIP हो उससे करोड़ दर्जे VIP जन्नती होंगे, उनके जो एज़ाज़ की शक्लें होंगी, और फरिश्ते जिस एज़ाज़ के साथ उनको जन्नत में ले जाएंगे, और जिस एहतराम के साथ, इज्जत के साथ अल्लाह ताला उनको जन्नत में दाखिला नसीब फरमाएंगे। अल्लाह पाक हम सबको आखिरत की फिक्र नसीब फरमाए, और मौत की तैयारी की तौफीक हमेशा अदा फरमाए, हमारे बच्चों को भी अल्लाह ताला तौफीक अदा फरमाए, नस्लों को तौफीक अदा फरमाए, पूरी उम्मत को तौफीक अदा फरमाए। तो बहरहाल वो जन्नत के जो दारोगा है उनको सलाम पेश करेंगे, तब तुम कहेंगे तुम बहुत पाकीज़ा लोग हो, तुम्हारी रूह बड़ी पाकीज़ा थी, उसी का नतीजा है कि आज तुमको इस एज़ाज़ के साथ अल्लाह की जन्नत में दाखिल किया जा रहा है। कहा जाएगा फदखुलूहा खालिदीन, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ और खुलूद के साथ हमेशा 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 हमेशा, वहाँ कोई किनारा ही नहीं है, वहाँ 100 बरस, 200 बरस, मिलियन, 2 मिलियन, कोई किनारा ही नहीं है। दुनिया की उम्र चाहे जितनी भी हो, पहले पहले लोगों की उम्रें 500, 500, 600, 600, 1000 साल की होती थी, हमारी उम्रें बिटवीन 60-70 अमूमन,
कुछ आगे बढ़ गए तो 100, बहुत आगे बढ़ते 120 130, उसके बाद ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जन्नत में पूरा ज़माना गुजर जाएगा लेकिन कभी मौत नहीं आएगी, हमेशा हमेशा की वहाँ की ज़िंदगी होगी, अबदुल आबाद। वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वादहू। अहले जन्नत जब ये मंजर देखेंगे, जन्नत में दाखिल होंगे, तो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ़ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमसे अपना वादा सच कर दिखाया। अल्लाह का वादा है, ईमान लाओ अमाल करो जन्नत में दाखिल हो जाओगे, ईमान लाओ अमाल करो तुम्हारा एहसास होगा, दुनिया के अंदर पाबंदी के साथ शरीयत की इख्तियार करके ज़िंदगी गुजार दो, फिर देखो तुम्हारे लिए क्या जन्नत में नियामतें हैं। तो अल्लाह ताला से वो अहले जन्नत कहेंगे बेशक हमसे जो वादे किए गए थे, जो बशारत हमको सुनाई जाती थी, इसलिए कहा जाता है कि ईमान यकीन का नाम है, हम नमाज़ पढ़ें पूरे यकीन के साथ कि नमाज के ऊपर यकीनन यकीनन अल्लाह ताला जन्नत अता फरमाएंगे, रोज़ा रखें पूरे यकीन के साथ, इसके बाद ईमान एहतसाब, मन सामा ईमान वहतसाबन तो गफिर रहो, जो शख्स रोज़ा रखे ईमान और एहतसाब के साथ, ये ईमान के साथ क्या मतलब, अल्लामा ख़त्ताबी रहमतुल्लाह इशारे हदीस फरमाते हैं, ईमान के साथ रोज़ा रखने का मतलब ये है कि रोज़े के ऊपर जो वादा है कि अल्लाह सुबहान व तआला रोज़े के ऊपर इतना अजर सवाब देंगे, इतना अजर सवाब देंगे कि जिसकी कोई इंतहा नहीं होगी, इस पूरे यकीन के साथ। नमाज के ऊपर जो अजर सवाब के वादे हम सुनते हैं, जमात के साथ नमाज पढ़ने के ऊपर जो वादे हैं, घर में नमाज पढ़ेंगे तो एक ही नमाज का सवाब, वही नमाज जमात के साथ मस्जिद में आकर पढ़ेंगे तो वो नमाज 25 दर्जा या 27 दर्जा बढ़ जाती है। दुनिया का ऑफर ज़्यादा ज़्यादा एक पर एक होगा, एक पर दो होंगे, लेकिन यहाँ पर एक पर 25 दर्जा है, 27 दर्जा। अल्लाह हमको इसकी कदर नसीब फरमाए, जमातों के अहमियत हमारे दिल में पैदा फरमाए। दोस्तों को हालात जो है, हालात चल रहे थे, इन हालात में सुना गया था कि बहुत से लोग मस्जिद में आने से कतराते थे, भाई क्यों कतराते थे, माजल्ला सुबह माजल्ला ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कि हम बाजारों में जा रहे थे, शॉपिंग सेंटर में जा रहे थे, वहाँ तो कुछ नहीं होता था और मस्जिदों में हो जाएगा। इसलिए दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह के यकीन के साथ हम मस्जिदों में आए और आते रहें, जो मंजूर होगा तकदीर में होगा वो होगा। इसलिए मस्जिदों को हम ना छोड़ें, हमने शॉपिंग सेंटरों को नहीं छोड़ा, अपनी शॉपिंग को नहीं छोड़ा, मस्जिदों को छोड़ दिया। अल्लाह अकबर, मस्जिदों से दिल से लगाने के काबिल थे, मस्जिदों को तो आँखों से चूमने के काबिल थे, लिहाजा मस्जिदों को आबाद रखें, मस्जिदों को हमेशा आबाद करने की कोशिश करें। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदों के दरवाजे खुले हैं, सब के सब आएँ और सबको लाने की हम कोशिश करें, कोई भी ऐसा ना रहे जो मस्जिदों में आने से महरूम रहे। बहरहाल ये तमाम वादे हैं, इन वादों के यकीन के साथ हम आमाल करें तो क्या अहले जन्नत यही कहेंगे, ये तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिससे हमसे वादा किया था, उस वादे को सच कर दिखाया। वाओ रसनल अर्ज़ा, और उस ज़मीन का यानी जन्नत का हम मालिक बनाया। न तबो मिन जन्नत हैथु नशा, अब हम जन्नत में जहाँ चाहें ठिकाना बनाए, एक एक अजना से अजना जन्नती को 10 गुनी दुनिया के बराबर जन्नत दी जाएगी, और वहाँ जन्नत के अंदर कोई पाबंदी नहीं होगी कि आपको यहीं ठहरना है, आपको यहीं रहना है, इसके आगे आप नहीं जा सकते। इतनी बड़ी जन्नत होगी, इतनी बड़ी जन्नत होगी, जन्नती जहाँ चाहेगा ठहरेगा, जहाँ चाहेगा अपना ठिकाना बनाएगा और जहाँ चाहेगा मज़े उड़ाएगा। न तबो मिन जन्नत हैथु नशा, हम ठिकाना पकड़ते हैं जन्नत के अंदर जहाँ चाहें। फनिअल अजरुल आमिलीन, क्या ही अच्छा बदला है अमल करने वालों का। वह तरल मलाइकत हाफ़ीन मिन हौलिल अर्श, और तू देखेगा फरिश्तों को कि वो घेरे हुए हैं अर्श के इर्द गिर्द, युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, वो अल्लाह ताला के हमद के साथ तस्बीह बयान करते हैं। हमेशा फरिश्ते जो है तस्बीह में लगे रहते हैं, इससे हम भी अपनी ज़बानों को सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुबहान अल्लाह बिहम्दिही सुबहान अल्लाह अज़ीम चलते फिरते हमारी ज़बानों पर भी तस्बीह रहे। हर वक्त इसकी कोशिश करें कि हमारी ज़बान पर अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की कबीराई रहे। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम, सुभान अल्लाह अज़ीम बिहम्दिही, मुख्तलिफ सेग़े हैं, मुख्तलिफ तस्बीह के कलिमात हैं फ़ज़ाइल ज़िक्र के अंदर। वक़ुज़िया बैनहुम बिलहक़, और उनके दरमियान इंसाफ़ के साथ फैसला हो जाएगा, किया जाएगा। वक़ील अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और आखिरी बात यही होगी जो कहेंगे, तमाम तारीफ़ें हैं उस अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है। अल्लाह मुझको और आपको कुरान पाक का यकीन नसीब फरमाए, कुरान पाक के अनवार से हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस नूर को हमारे सीनों के अंदर, दिलों के अंदर हमेशा हमेशा कायम और दायम रखे, इसी पर हम सबको मौत अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानअल्लाहि बिहम्दिही सुभानकअल्लाहुम्मा बिहम्दिका।
ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.